रेड सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दीजिए। आज हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं जो एक बहुत ही इफेक्टिव घरेलू उपाय है अगर आपके बेबी को कोल्ड, कॉफ, सर्दी, खांसी है। तो चलो इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा, 1/4 से आधा छोटा चम्मच अजवाइन, 2 लौंग, 2 काली मिरी, आधा इंच दालचीनी, 8 से 10 तुलसी के पत्ते, आधा इंच ग्रेट किया हुआ अदरक। और अगर आपका बेबी 1 साल की उम्र से बड़ा है तो अगर आप चाहते हैं तो 1 बड़ा चम्मच गुड़ भी डाल सकते हैं, और अगर आप चाहते हैं तो 1/4 से आधा छोटा चम्मच हल्दी भी आप डाल सकते हैं। एक पतीले में 3 से 5 कप पानी डालिए और फिर काढ़ा के सब इंग्रेडिएंट्स, उसकी सब सामग्री भी इसमें डाल दीजिए और गैस को ऑन कर दीजिए। पानी को उबलने दीजिए और जैसे ही पानी उबलता है उस पर थोड़ी आंख रखिए। आपको ये देखना है कि वो जो 3 से 5 कप पानी आपने डाला वो आधा कप या 1 कप की मात्रा तक रिड्यूस हो जाए, कम हो जाए। जैसे आप देख सकते हैं पानी की मात्रा कम हो गई है। अब लास्ट और फाइनल स्टेप, इसको हम छानेंगे और इसको ठंडा करेंगे। ये आप अपने बेबी को 1 से 2 छोटे चम्मच दे सकते हैं दिन में 3 से 4 बार। और याद रखिए कि हर रोज अपने बेबी के लिए फ्रेश काढ़ा ही बनाएं।